ये माइक्रो ओवन खाना ही गर्म नहीं कर रही। तो ये हमारी शॉप पे रिपेयर होने के लिए आई थी। इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है कि डिस्प्ले वगैरह सब कुछ ठीक चलता है भैया, पंखा वंखा सब कुछ ठीक चलता है, पर ये खाने को न किसी भी चीज को गर्म नहीं करता। तो इसे शॉर्ट में कैसे चेक करेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों पहले तो आपको इसे निकाल लेना है और पेचकस की मदद से इसे चेक करना है कि इस पे चिंगारी टाइप कुछ आ रही नहीं आ रही है। अगर आ रही होगी तो यहाँ तक की सप्लाई आपकी प्रॉपर ठीक है, सब कुछ ठीक है। जो प्रॉब्लम है इस मैग्नेट्रॉन में, इस मैग्नेट्रॉन को आप रिप्लेस कर दोगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।